हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों आज हमारे पास ये वर्लपूल वॉशिंग मशीन आई हुई है और इसमें हम प्रॉब्लम चेक करेंगे। कस्टमर तो कह रहा था कि इसमें बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है, ठीक है। और ज़्यादातर ये ड्रायर में ही साउंड आता है, वॉश में नहीं आता है। वर्लपूल की मशीनों में कभी जब भी साउंड आता है ड्रायर के टाइम पर आता है। ये हमने स्पिन लगा दिया है इसका, अभी ये चलेगा तो आप देखना बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है ये, ठीक है। ड्रायर पे लगाने के बाद जब अभी ये घूमेगा तो आप देखना काफ़ी ज़्यादा साउंड करेगा ये देखिए घूम रहा है, काफ़ी ज़्यादा ये साउंड कर रहा है, देख लीजिए आप। ये साउंड करने का एक रीज़न होता है इसका जो गियर बॉक्स होता है, बैरिंग सील इसके अंदर वो ख़राब हो जाते हैं। पानी चला जाता है बैरिंग पे तो ख़राब हो जाता है बैरिंग, ठीक है। उससे प्रॉब्लम आता है, ये बहुत ज़्यादा साउंड करने लग जाता है, ठीक है। तो मशीन को हम क्या करते हैं, पहले स्टॉप कर देते हैं इसको। स्टॉप करने के बाद में इसका हम एक बार प्लग निकाल देंगे, बंद कर देंगे मशीन को। उसके बाद हम खोलते हैं मशीन को, सारी प्लग निकाल दी हमने तो मशीन को खोल लेते हैं पहले हम इसका। उसका हम ड्रम निकालेंगे। अब ड्रम निकालने से पहले हमें पैनल खोलना पड़ेगा, ठीक है। ये जो सेफ्टी रबड़ होता है दोनों तरफ लगा होगा, इधर होगा और एक कोने में है उस साइड, ठीक है। इन दोनों को निकाल के इसके अंदर पेच लगा होता है उसको खोल लेंगे हम, ठीक है। ये साइड में से दबाना, आपको कोई भी टेस्टर लेना है साइड में दबा के फिर ऊपर उठा देंगे तो आराम से निकल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। देख लीजिए निकल गया है। इसको पेच लगा हुआ है, देखिए इस पेच को इसको खोल लेना है आपको एक बार, ठीक है। ये खोलने के बाद पैनल जो होता है ये लॉक सिस्टम रहता है। आपको जो ऊपर की साइड है उस साइड से आपको ऊपर उठाना है। ऊपर जब उठाएंगे तो लॉक पहले जो फ्रंट जहाँ से खोल रहे हैं इधर से मतलब ऊपर उठाना है आपको, तो ऐसे पकड़ना है, ऐसे उठाना है, खुल गया आराम से, ठीक है। अब साइड में भी लॉक होंगे इसकी, इस साइड में भी लॉक है जिससे आप टेस्टर डाल के आराम से निकाल सकते हैं, बिल्कुल आराम से निकल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस ये लॉक थोड़ा बचा के रखेंगे तो सही रहेगा, लॉक फूट जाता है तो ऐसे लगाना टेस्टर साइड में। ये आपका निकल चुका है आराम से, देखिए। ये निकलने के बाद यहाँ पर भी देखो दो पेच लगा हुआ इसको ऊपर उठाने के लिए। इसका जो टॉप होता है, टॉप के पास दो इस साइड होते हैं पेच, ये अंदर के, और दो बैक साइड में पेच होता है। 4 पेच होते हैं, चारों पेचों को ये बैक साइड में भी 2 पेच है, इसको खोल लेते हैं हम, ठीक है। एक इस साइड है और एक इस साइड है। इस साइड वाला तो मैंने खोल दिया है, एक साइड वो बचा है उसको भी खोल लेते हैं, ठीक है। पेच खुल चुका है हमारा, उसका पाइप निकालेंगे हम, ठीक है। ये लॉक सिस्टम होता है, लॉक दबाना है, इसे बाहर कर देना है। पाइप को ऐसे घुमा के देख लीजिए, घुमा के फिर बाहर खींच लेना है, ये निकल जाएगा, ठीक है। ये सारा कुछ हमारा खुल चुका है। इसके बाद में हम इसका टॉप हटा देंगे यहाँ से, टॉप एक साइड में कर देंगे हम, ठीक है। ऊपर से उठा के उठा लिया टॉप को, एक साइड ऐसे कर देना है आपको, देख लीजिए। कभी अकेले भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है किसी आपको हेल्पर की ज़रूरत पड़ेगी, आप अकेले भी कर सकते हैं। शॉकर है, शॉकर में लॉक सिस्टम होता है तो शॉकर को आपको पकड़ के ऊपर उठा के फिर उसका लॉक हटा के फिर निकलेगा वो। अब सारा वायरिंग हटा देते हैं इसका जो भी बचा हुआ है नीचे से, ठीक है। ये आपका वायर है, ये मोटर का है, ये मोटर का भी हटा देते हैं एक बार। कैपेसिटर हटा दिया, मोटर का हटा दिया, ये ड्रिल मोटर है, इसका भी वायर हटा देते हैं। लॉक होता है, देखिए लॉक दबा के ही निकलेगा, ठीक है। अब 2 पेच, ये पाइप होगा, आउटलेट पाइप के पास 2 पेच होता है। ये लॉक से पहले दबा के आउटलेट पाइप निकाल लेना है आपने। ये पेच है, ये पेच खोल लेना है। उसके बाद आपके ड्रम को निकालने के लिए कोई भी दिक्कत नहीं होगा, आप आराम से ड्रम को लॉक हटा के ऊपर उठा लेंगे तो आराम से ड्रम आपका निकल जाएगा। ड्रम बिल्कुल आराम से निकलता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये पेच खुल चुका है, पूरा ड्रम उठा के फिर निकाल लेना है। ये लॉक निकालना है, ये देखिए लॉक होता है ना, इसको पहले हम ऐसे उठा लेंगे, निकल यहाँ नीचे से पकड़ेंगे ऐसे, इसको ऐसे उठा के फिर इसको नीचे दबा के
ड्रम सही करने के बाद हम ला के लगा दिए हैं इसमें बिल्कुल अच्छे से फिट करके। ठीक है, इसको चला लेते हैं और चला के देखते हैं कि साउंड आ रहा है कि नहीं। अब साउंड वैसे तो नहीं आना चाहिए, बिल्कुल स्मूथ चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। ठीक है, ये देखिए आप, बिल्कुल आवाज़ नहीं है, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है, एकदम परफेक्ट चल रहा है आपका। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।